कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लजरशाद फरमाता है कि वत्तीन, तीन व जैतून वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक नल्सान फ़ी अहसन तकवीन अजीज़ा मोहतरम ये कुरान मजीद के जो आयात हैं, अगर इनको गौर से और तवज्जो से पढ़ें और इसका तर्जमा पढ़े ना तो हमें पता चलता है कि अल्लाह रबुजत ने हमें तख्लीक किस लिए फ़रमाया था हमारा इस दुनिया में आने का मकसद क्या था जब हम दुकान पे जाते हैं किसी शोरूम पर जाते हैं या कोई मोबाइल नया लेने जाते हैं तो साथ ना वो एक कॉपी देते हैं गाइडिंग कॉपी जिस पर लिखा होता है कि आपने मोबाइल को इस तरह चलाना है या आप नई गाड़ी लेकर जा रहे हैं इसको आपने इस तरह चलाना है ये साउंड है इसको आपने इस तरह चलाना वो लिखा होता है सारा मतलब जो भी आप मशीन ख़रीदने जाते हैं तो उसके साथ ज़रूर भी ज़रूर उसके बनाने वाले ने कापी रखी होती है जिस पे वो बताता है कि आपने इसको चलाना कैसे है तो जब हम अगर उस कापी के मुताबिक उस बताए हुए तो तरीके के मुताबिक उस मशीनरी को इस्तेमाल नहीं करते तो वो ख़राब हो जाती है वो सही चलती नहीं है अब जब मोटरसाइकिल है अगर हम उसके तरीक़े के मुताबिक नहीं चलाएंगे तो वो ख़राब हो जाएगा जो लिखा हुआ है उसी मुताबिक उसको चलाना पड़ेगा मगर न वो मोटरसाइकिल नहीं चलेगा वो साउंड नहीं चलेगा वो मशीनरी नहीं चलेगी वैसे ही खाले के कायन ने हमें पैदा फरमाया साथ एक किताब दी साथ एक गाइडिंग किताब दी है कुरान मजीद कि इसको पढ़ना और इसके मुताबिक इंसान अपनी जो मशीन है उसको चलाता जाए तो ज़िंदगी सौखी है ज़िंदगी आसान है अब देखें ना हम परेशान हैं मुसीबतें हमारे ऊपर हैं वजह क्या है कि हमारी ज़िंदगी कुरान मजिद के मुताबिक नहीं है हम क़ुरान मजीद से बिल्कुल हट चुके हैं हकीकत बात है और मैं सोचता हूँ काफ़ी दफ़ा ये बैठ के यार कि हमारा दिल नहीं करता रब से बातें करने का हैं जी अगर किसी फैक्ट्री में हम लगे हों किसी दफ्तर में हम लगे हों वहाँ पर अगर हमारा बॉस हमें बुलाए मालिक कंपनी का बुलाए कि जनाब उफलाम बंदे को बुला के ले आओ अगर हम ना जाएँ तो हमारी हालत क्या होगी उसने भाई उठा के बार फेंक मारना है वो भाई तो मेरी बात ही नहीं मानता जब तू मेरा कहना ही नहीं मानता तुझे मैं अपनी फैक्ट्री में क्यों रखूँगा तुझे मैं अपने दफ्तर में क्यों रखूँगा जब तू कहना ही नहीं मानता अगर एक बॉस के कहने पर हम जनाब यकदम खड़े हो जाए और पहुँचें उसके पास फ़ौर वो तो दुनियादार है ठीक है ना जी अगर उससे हम डरते गए उसके आर्डर से हम डरते गए जब भी वो बुलाए हमने जाना है तो एक खाले के कायनत भी गए जिसने हमें पैदा किया गया वो पांच वक़्त उसका सफ़ीर हमें बुलाता है हया हम नहीं चाहते तो फिर हम सोचें ना क्या दुनियादार बड़ा है माज़ल्ला खाले के कायनात से खाले के कायनात का हुक्म सबसे पहले है फिर उसके बाद किसी और की बात गया। है मस्जिदें सबको बुलाती हैं भलाई की तरफ मस्जिदें सबको बुलाती हैं भलाई की तरफ आए ना आए पुकारे तो सभी जाएंगे सब को पुकारा जाता है हया लसलाया फला लसला। लेकिन हम मस्त हैं दुनिया में कोई पता नहीं है अभी मैं पिछले दिनों एक बुज़ुर्ग थे मैंने उनको बोला मैंने कहा जी मस्जिद में नमाज़ पढ़ने आया करें आपकी बड़ी गैरहाजरियाँ तो उन्होंने बड़ा माकूल सा एक उज़र पेश किया मुझे उन्होंने कहा जी जनाब दुकान अकेली होती है हमारी मैं इधर बाहर गया हुआ था जी जो दुकान अकेली होती है हमारी बंदा कोई नहीं होता पीछे संभालने वाला इसलिए मैं नमाज पे नहीं आता तो मेरा बड़ा दिल दुखा तो मैंने बोला कि यार देखो आज तो तू तो बहाना लगा रहा है कि जी मेरी दुकान अकेले होती है कोई बंदा नहीं है संभालने वाला इसलिए मैं नमाज पढ़ने नहीं जाता ये बहाना है कि जी जनाब नमाज पढ़ने के लिए हम नहीं आते वजह क्या है जी बंदा अकेला हूँ मैं दुकान अकेली होती है तो मैं सिर्फ एक बात पूछना चाहता हूँ मैंने उनसे भी पूछी है और आप तमाम आप आपसे से भी पूछना चाहूँगा अगर उसी टाइम जब हमारी दुकान खुली हुई है जब कस्टमर खड़े हुए हैं गाहक सौदा ले रहे हैं हमारी जनाब खरीदो फरोख्त चल रही है उसी दौरान अगर मौत का फरिश्ता आ जाए फिर क्या करोगे अगर मौत का फरिश्ता उसी दौरान आ जाए फिर क्या करोगे फिर उसको कहोगे कि यार दो मिनट रुक जा मैं ख़रीदो फरोख्त तो कर लूँ फिर उसके बाद तेरे साथ चलूंगा वो तो नहीं रुकेगा ना वो तो पकड़ के ले जाएगा उसने तो किसी की नहीं सुननी आज तो हमारे लिए बहाने हैं ना हमारे पास कि जी दुनिया में हम बहाने ढूंढ लेते हैं कि जनाब ये इस तरह नहीं इस तरह बहाने लगा लेते हैं मौत के फरिश्ते के लिए किसी के पास कोई बहाना नहीं है किसी बंदे के पास उच्चे डिब्बे शेरा मल्ले ते थल मल्ले मुर्गया उचे डिब्बे शेरा मल्ले ते थल मल्ले मुर्गायाँ चारों नुकराँ मौत ने मलियाँ करम करें रब साइयाँ करम करें रब साइयाँ है कोई बंदा जो कहे कि जनाब मेरी मौत का या वकत मुकर्र है इस वक्त मुझे आएगी या इस वक्त मैं जाऊँगा तैयारी है हमारी किसी के घर जाएँ तो खाली हाथ नहीं जाया करते तो कबर की तैयारी किसी एक सेकेंड का पता नहीं हमें हाँ जी और ये दुनिया का निज़ाम बड़ा ही अजीब देखा है मैंने बड़ा अजीब देखा है हर बंदा माल बटोरने में लगा हुआ है माल समेटने में लगा हुआ है ये बड़ा अजीब नज़ारा है हर बंदा माल और दौलत इकट्ठी करने के चक्करों में गए किस लिए खाली हाथ जाने के लिए जाना तो खाली हाथ है कुछ नहीं साथ लेके जाना तो जो अमल हमने इकट्ठे करने थे वो हम भूल गए और भाई हमारा मकसद जो है ना वो खाना पीना नहीं है वो मौज मस्ती करना नहीं है इंसान की तख्लीक का मकसद बहुत बड़ा है ये इंसान वो है कि जिसको जिक्र करने के लिए अल्लाह अल्लाकत ने पहले चार कस्में खाई हैं व तीन व जैतून व तूर सी नीन वहाज़ अलबला दिल अमीन फिर फरमाया लकन अल इंसान फ़ी अहसन तकबी लेकिन अफसोस इंसान अपनी तख्लीक को भुला बैठा है दुनिया में आने का मकसद बोला बैठा है तो बताएं ना मेरे भाइयों क्या करेंगे हम इस दुनिया से जब हम जाएंगे क्या होगा हमारा कोई कोई हमारे पास अमल नहीं है किसी किस्म का अमल नहीं है ना नमाज़ ना कुरान ना इबादत ना नफल कुछ भी नहीं है हमारे पास लेकिन फिर भी हम बड़े ही सुकून से बड़े इतमान से फिर रहे हैं नहीं जी जब कब्र आएगी देखा जाएगा हैं जी क्या देखेंगे हम कबर के लिए तो हमारे पास कोई तैयारी नहीं है नार है।, है कभी सोचा कि जब हमें कबर में उतारा जाएगा मनो मट्टी के नीचे हमें दबा के आ जाएंगे फिर कोई नहीं बनेगा हमारा आज जिस औलाद के लिए जिनके लिए हम हर चीज़ भूले बैठे गए हलाल हराम की तमीज़ के बग़ैर कट्ठा कर ही जा रहे मरने के बाद वो भी हमारे साथ नहीं आ ऐसे ही है ना मरने के बाद तो वो भी नहीं खड़े होते भाई वो ये नहीं कहते कि जनाब चलो अभी इसको दफनाया नीचे अकेला है कोई बंदा नहीं है कोई खिड़की नहीं है कोई दरवाज़ा नहीं है कोई रोशनी का इंतज़ाम नहीं है कोई पंखा नहीं लगा हुआ चलो आधा पौना घंटा बैठ जाते हैं यहाँ पर बाद में चले जाएँगे कि इसका दिल लग जाए नहीं दफना के फ़ौर चले जाएँगे तो फिर क्यों ना उस कुरान का सहारा लिया जाए जो कुरान मजिद की एक सूरत है हदीस मुबारक का मफहम है ये कि एक कुरान मजीद की सूरत ऐसी सूरत है कि उसको तिलावत करने वाला बंदा जो बक़ायदगी के साथ उसको तिलावत करता है क़यामत का दिन होगा वो बंदा होगा रब की ज़ात होगी और दरमियान में वो सूरत पर्दा बन के खड़ी होगी और ये हदीस के अल्फाज हैं जिसका मफहूम है कि वो सूरत तब तक वहाँ से नहीं हटेगी जब तक अपने पढ़ने वाले की वो बख्शिश नहीं करवा लेगी वो खड़ी रहेगी वो बख्शिश करवा के वहाँ से जाएगी क्या बारी ताला जब तक इसको माफ़ नहीं ना फरमा देता मैं यहाँ से नहीं जाने वाले तो फिर पूछा गया कि यारसोल्ला वो सूरत कौन सी है तो फिर हज़ू बागरे सलाम ने इर्शाद फरमाया कि वो सूरत है तबार कल रजिया मुल्क सुरह मुल्क इसको तिलावत करने वाला बंदा जब क़्यामत वाला दिन रब के हजूर हाजिर होगा तो ये सूरत दरमियान में पर्दा बन के खड़ी हो जाएगी जब तक बख्शिश नहीं ना करवाएगी तब तक वहाँ से हटेगी नहीं तो मेरे भाइयों हकीकत बात है आज हम दुनिया के मज़ों में मस्त हुए पड़े हैं हमें आख़रत भी भूली हुई है हमें कब्र भी भूली हुई है हमें हर हशर हशर का दिन भी हमें भूला हुआ है तो क्या बनेगा हमारा यार क्या करेंगे हम उस दिन जब हमारे पास कुछ नहीं होगा हैं जी हमारा दिल नहीं दुखता कि यार जब हमारे सामने हुजूर हज़ूर पाकर सलाद वसलाम की सुन्नत की गुस्ताखी की जा रही हो जब हमारे सामने नमाज़ें छोड़ी जा रही है हम कुछ नहीं करते कितना आसानी से हम नमाज छोड़ के बैठ जाते हैं वो एक बुज़ुर्ग थे ऐसे बाज़ार से जा रहे हैं ये कि हियत है बुज़ुर्ग बाजार से जा रहे थे तो उधर ही ना खड़े होकर ना वो दुआ मांगने लग गए दुआ मांगते मांगते साथ ही वो रोने लग गए तो कोई अल्लाह वाला वहाँ से गुज़रा और उसने पूछा कि भाई क्यों रोते हो कहता जी मैं बाज़ार से गुज़र रहा था तो दुनिया वालों को मैंने दुनिया में मस्त देखा हर बंदा मस्त है कुछ नहीं पता किसी को तो मैंने दुआ की कह बार तला इनको हिदायत अता फरमा तो मैं सुलह करवा रहा था इनकी किन की भाई बंदों की और अल्लाह की सुलह करवा रहा था मैं अच्छा जी फिर वो चुप करके चले गए फिर दो तीन दिन बाद वही बुजुर्ग जो बाज़ार में खड़े होकर दुआ मांग रहा था और रो रहा था अगले दिन वही बंदा कब्रिस्तान में खड़ा हुआ है फिर उसी बंदे का गुजर हुआ उसने देखा कि कल ये बंदा बाजार में खड़ा था आज ये कब्रिस्तान में खड़ा गया हालत वही है पहले दुआ मांगी फिर रोने लग गया उसने पूछा कि यार आज फिर वैसे ही कहता हाँ आज भी सुलह करवा रहा हूँ कहता क्यों कल नहीं बात बनी कहता नहीं कल बात नहीं बनी और बात आज भी नहीं बन रही कहता वो कैसे कहता कल मैं बाजार में था मैं सुलह करवा रहा था रहमान की उसके बंदों के साथ ठीक है ना अर्श वाले की फ़र्श वालों के साथ सुलह करवा रखा था कल जब अर्श वाला मान गया था फर्श वाले नहीं मान रहे थे मस्त थे अपनी दुनिया में आज हालत ये है कि आज फर्श वाले मान ही बैठे गए आज अर्श वाला रब नहीं मान रहा आज ले उनकी बना आज मदद मांग उनसे कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया यार आज हमारे पास टाइम है आज हमें अल्लाह ताला ने सांसें दी है आज हमें अकल दिया शोर दिया है तो आज अपने रब से सुना कर लो आज इस दर पे आ जाओ आना तो है हमने मरने के बाद आना तो इसी दर पे है हमने मरने के बाद चार कंधों पे उठा के ले आएंगे हमें इसी दर पे आना है हमने रब की बारगाह में आना है फिर हम कफन में मुंह छुपाते फिर रहे होंगे उससे बेहतर नहीं कि आज ही अपनी इन दो टांगों पे चल के रब की बारगाह में आ जाओ सर बस जद हो जाओ अपने गुनाहों से माफ़ी मांग लो आज वक्त है कल फिर हमारे पास सिवाय पछतावे को और कुछ नहीं होगा यकूल या लई तनी कद्दम तो बस फिर यही सदा होगी हमारे काश के हमने दुनिया में रहते हुए अपनी अगली ज़िंदगी के लिए कुछ तोशा भेजा होता तो आज हम यहाँ पर सुरखुरु हो जाते तो हम हम नहीं किन चक्रों में पड़े हुए हैं ठीक है ना सुबह होती है अजान हुई है नमाजी कोई नहीं है अज़ान हुई है नमाज़ पढ़ने के लिए बंदा कोई नहीं है मस्जिद वैरान पड़ी हुई हैं, हर बंदा मस्त है जी रात को लेट सोना है सुबह लेट उठना है ना नमाज का पता ना कुरान का पता तो मुझे हकीकत बताएं जब से हमने ये काम छोड़े हैं जब से हम मस्जिद से दूर हुए गए तब से जिल्लत हमारा मुकदर बनी कि नहीं बनी हर बंदा जलील रसुवा हो रहा है हर बंदा परेशान है वजह क्या है दीन से दूरी है वजह क्या है अल्लाह रबुलज़त की बारगाह से दूरी है फिर हम किधर जाएंगे? खालिक भी वही है राज भी वही है सब कुछ उसी के पास है हम बदन किसके पीछे भाग रहे हैं एक बुजुर्ग है हज़रत सुल्तान इब्राहिम बिन अधम रहमतुल्लाह ताली आल ये ना एक बादशाह थे पहले और इतना आयाश बादशाह थे तो मैं आपको क्या बताऊँ मैंने इनकी जब हिस्ट्री पढ़ी जब मैंने इनका एक तारीख़ मुताला किया तो मुझे पता चला कि बुज़ुर्ग कैसे होते थे पहले ठीक है ना आज तो हमारे ऊपर अल्लाह हरबुल्ज़त के करम ही इतना है अगर हम पत्थरों पर भी सजदा करें ना तब भी हम वो शुक्रिया अदा नहीं कर सकते तो वो बुज़ुर्ग थे बादशाह थे पहले अल्लाह की मोहब्बत बाद में नसीब हुई बादशाह थे और उनके बेड की जो हालत होती थी वो ये होती थी कि पहले भी वो एक बादशाह का बेड था पहले भी एक बादशाह का बेड था वो किसी आम बंदे का बेड नहीं था बादशाह का बेड था उसके बाद भी ये था कि हर रोज़ एक खादमा की एक लॉन्डी की ड्यूटी लगी हुई थी कि हर रोज़ बादशाह के सोने से पहले वहाँ पर सौ किलो गुलाब के फूल की पत्तियों को बिछाती थी मतलब मान फूल बिछाए जाते थे बादशाह के बिस्तर पर फिर वो आके वहाँ पर सोता था एक दिन क्या हुआ कि वो लौंडी हर रोज़ वहाँ पर फूल बिछाती थी एक दिन उसने सोचा कि हर रोज़ मैं यहाँ पर फूल बिछाती हूँ आज जरा यहाँ पर लेट के तो देखूँ सुकून कितना मिलता है आराम कितना आता है तो वो बेचारी थकी हारी काम कर कर के वो जब उस बेड पे लेटी ना तो उसको नींद आ गई फिर इधर से बादशाह के आने का वक्त हो गया बादशाह ने देखा कि एक बादशाह के बेड पर एक नौकरानी एक लोंडी सोई हुई है इसकी इतना ज़रूरत कि ये बादशाह के बेड पर सोई हुई है तो फिर उस बादशाह ने जल्लाद को बुलाया और हुक्म दिया कि इस लोंडी को इतना मारो इतना मारो इतना मारो कि इसकी जान निकल जाए और इसको उल्टा लटका के मारना है तो जल्लाद ने वही किया लोंडी को उल्टा लटकाया और उसको मार रहे हैं उसको कोड़े पे कोड़ा लग रहा है पहले वो रोई फरियादें करती रही कि बादशाह सलामत माफ़ फरमा दें मुझसे गलती हो गई फिर अचानक से चुप हो गई चुप होने के साथ ही वो हंसने लग गई अभी कोड़े उसको लग रहे हैं सज़ा चल रही है साथ ही हंसते रोते रोते वो हंस दी वो बादशाह बड़ा परेशान हुआ उसने जल्लाद को रोका कि भाई रुक जा फिर उस लोंडी को मुखातब करते हुए पूछा कि हाँ अभी तो तुझे सजा मिल रही थी अभी तो तेरी सज़ा ख़त्म नहीं हुई पहले तो तू रो रही थी वो तो बात समझ में आती है कि तुझे तकलीफ़ होती थी जान हल्क तक पहुंचती थी तू रोने लग जाती थी तो फिर साथ ही तो हंसने लग गई है ये बात समझ से बाहर है सजा भी चल रही है तेरी तो वो लौंडी जो थी वो कहने लगी पहले तो मैं रो रही थी कि मुझे सजा मिल रही थी और दर्द हो रहा था और वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था जब कोड़ा लगता था तो जान हल्क तक आ पहुँचती थी तो मैं इस वजह से रोती थी फिर अचानक ही मैं हंसने लग गई मेरे जेहन में एक बात आई तो बादशाह ने पूछा कि वो क्या बात है तो वो लौंडी कहने लगी कि अल्लाह की नेक बंदी तू क्यों रोती है? तू परेशान क्यों होती है? तू तो कुछ लम्हा कुछ देर यहाँ पर सोई है इस बेड पर और तुझे इतना सजा मिल रही है तो ज़रा सोच तो सही जो बंदा इतना अरसे से इस बेड पे सो रहा है उसके साथ क्या होगा फिर जो बंदा इतना अरसा से इस बेड पर सो रहा है क़यामत वाले दिन उसके साथ क्या होगा अल्लाह अकबर फिर ज़रा हम सोचें ना जैसे हम अपने बिस्तरों पर सुकून से सोए हुए हैं, फिर हमारे साथ क्या होगा ठीक है ना? ना फिर क्या होगा हमारे साथ तो मेरे भाइयों बस जिंदगी की हकीकत जो है ना उसको समझें मेरी बात करने का मकसद यही है सिर्फ ठीक है ना आज हम चस्के में पड़ गए आज हम दुनियावी लज्जतों में पड़ गए हैं हम अपनी असल ज़िंदगी का मकसद भूल गए हैं हकीकत बात है मेरे भाइयों बड़ी टेंशन होती है इस बात की हकीकत बात है कि क्या बनेगा हमारा मरने के बाद क्या क्या बनेगा हमारा कुछ भी नहीं तो है हमारे पास कुछ भी नहीं है फिर वही बादशाह था कि जिसने ये बात सुनी ना उसके रोंगटे खड़े हो गए फिर वही बादशाह सब कुछ छोड़ छाड़ के हर चीज़ ख़त्म करके अल्लाह वाला बन गया एक वक्त था कि उसके सोने से पहले उसके बिस्तर पर ढाई मन फूल बिछाए जाते थे लेकिन जब वो अल्लाह वाला बना जब उसने अल्लाह इज़्ज़त की बारगाह में सरपस जूद हुआ माफ़ी मांगी तोबा की इस्तफ़ार किया जब अल्लाह की मोहब्बत नसीब हुई तो क्या हुआ कि वही बादशाह था कि आज उसकी हालत ये थी कि दरिया के किनारे बैठा हुआ है फटे पुराने कपड़े गए और ऐसी हालत है कि अपनी गुदड़ी जो है ना वो खुद सिलाई कर रहा है अपनी गुदड़ी खुद सिलाई कर रहा है ये फ़कीरों का लिबास होता है खैर आज तो नहीं रहा यह भी पहले होता था तो वो अपनी गुदड़ी भी खुद सिलाई कर रहे हैं ये हालात आई तो उस बादशाह के मामू जान का वहाँ से गुजर हुआ तो उन्होंने देखा कि मेरा भांझा जो है ना इस वक्त बड़ी मुशक्क़त में है तो उसके पास गए जाके बोला कि ए इब्राहिम आज भी तख्त तेरा इंतज़ार कर रहा है ये कौन सी जिंदगी इख्तियार कर लिया तूने छोड़ ये सब कुछ चल वापस अपनी वही बादशाह जिंदगी गुजार तेरा आज भी इंतजार कर रही है तुझे क्या पड़ी है कि तूने हर चीज़ छोड़ छाड़ के जनाब तू पता नहीं किन चक्करों में पड़ गया फिर वही जो हजरत सुल्तान इब्राहिम बिन अदहम जो पहले बादशाह थे वो जिस सही सुई से अपना गुदड़ी सिलाई कर रहे थे वही सुई पकड़ी और दरिया में फेंक दी वो सुई पकड़ी दरिया में फेंक दी फिर हुक्म दिया ए मछलियों मैं तुम्हें अल्लाह के हुक्म से हुक्म देता हूँ कि मेरी सुई जो मैंने फेंकी है वो मुझे वापस ला के दो ठीक है ना और ये हिकायत के अल्फाज हैं कि दरिया में मछलियाँ जितना थी ना वो अपने मुँह में ना सोने की सुइयाँ लेकर आ गए ऐसे मुँह बाहर निकाले तो फिर वो बादशाह जो थे वो तो पहले ये सारी चीज़ें तर्क कर चुके थे वो कैनेडे के नहीं जो मेरी सुई थी ना वो मुझे ला कर दो फिर एक छोटी सी मछली निकली उसके मुंह में वो सुई थी आपने वो सुई पकड़ी और अपने मामू जान को मुखातब होकर कहने लगे क्या कह मामू जान बताएं जिंदगी वो अच्छी थी थी ये अच्छी है पहले तो मेरी बादशाहत होती थी सिर्फ इंसानों पर वो भी तब तक जब मैं दरबार में बैठता था पत्नी मेरे पीछे क्या करते होंगे मेरे साथ पत्नी इज्जत करते भी थे नहीं करते गालियाँ देते होंगे लेकिन ये देखें जब मैंने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किया जब मैं अल्लाह वाला बना आज मेरी इंसानों पे क्या आज, तो मेरी आज मेरी हैवानों पर भी हुकूमत चल रही गया आज मेरी हैवानों पर भी हुकूमत चल रही है तो मेरे भाइयों असल मकसद है यही है जब आप अपने आप को अल्लाह हरबुलज़त के सुपुर्द कर रखेगा जब आप हर चीज़ ख़त्म करके जब राज़ी की वोई है खालिक भी वोई है जब यह बात हमें समझ आ जाएगी कि उसी ने देना जो कुछ देना है ख़त्म हर चीज़ जब आज़ान की आवाज़ आए कारोबार बंद फिर मस्जिद में जाना है, फिर रब के हुजूर हाजिर होना है, शुक्र अदा करना है कैबारी ताला तूने आज हमें अपने दर पर आने की तौफीक दी है राज़िक वही है जो मर्जी कर लो जो हमारे नसीब में लिखा हुआ है वो एक दिन का जितना है वो हमें मिलेगा हम जो मर्ज़ी कर लें ना उससे ज़्यादा मिलेगा ना उससे कम मिलेगा तो अपनी ज़िंदगी का मकसद जो है ना वो समझे व मा खलकन्ना वंसा अल याबोन जिंदगी का मकसद इबादत करना है अपने आप को रब के सुपुर्द कर दो फिर देखो होता क्या क्या ठीक है ना जी अपनी ज़िंदगी को सुन्नत और कुरान मजीद के मुताबिक गुजारो और अपने मामलात दुरुस्त कर लो मरने से पहले पहले हर चीज़ दुरुस्त कर लो हर चीज़ सही हो जाएगी अल्लाह खैर करेगा जी ये हज़रत सैदना इब्राहीम अल्लाह के दोस्त हैं खलील वत्त हज़ल इब्राहिम खलील कुरान मजीद में भी अल्लाह अल्लाहर शशाद फ़रमा रहे हैं कि इब्राहीम मेरा दोस्त है खलील है मेरा क्या हुआ कि एक दिन हुक्म हुआ क्या इब्राहम अपनी बीवी और अपने बच्चे को ले और जा के जंगल बयाबान में छोड़ गया आगे सवाल नहीं किया ये नहीं कहा कि क्यों छोड़ के आए किसके सहारे छोड़ के आए वहाँ पर कुछ है नहीं है चुप करके पकड़ा अभी नौमौलूद बच्चा है बीवी है जाके बे आबो हवा वादी में छोड़ कर आ रहेगा पीछे से आपकी बीवी ने आवाज़ लगाई हाजरा ने आवाज़ लगाई क्या इब्राहिम इस जगह पर किसके सहारे छोड़ कर जा रहे हो छोटा सा बच्चा मेरे पास है कोई बंदा भी नहीं है यहाँ पर ना पानी ना कोई दरख्त ना कोई साया ना कोई परिंदा कुछ भी नहीं है तो किसके सहारे छोड़ कर जा रखे हो तो फिर हज़रत इब्राहीम ने आगे से इर्शाद फरमाया कि इसमाइल की माँ मैं तुझे अल्लाह के सपुर्द करके हूँ। उसका हुक्म हुआ और मैं यहाँ पर छोड़ के जा रहा हूँ आगे फिर वो भी माएँ थी फिर आपने आगे से जवाबा इर्शाद फरमाया कि अब्राहीम अगर ये रब की मर्जी है अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो हमारा रब हमें ज़ाय नहीं फरमाएगा आ, आ, आ। अगर हमें अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है तो अल्लाह जाने और उसकी मखलूक जाने तो जब हम अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द करेंगे तो फिर हमारा वो ख़याल नहीं रखेगा क्या बात है जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को तोहमत लगाने के लिए जुलैखा ने जब महल के अंदर कैद किया था ये तो आप सब ने पढ़ा हुआ ना आप भागे दरवाज़े सारे बांध लेकिन उनको यकीन था कि मेरा रब मेरे साथ है और जब भागे यकीन कामिल था दरवाज़े खुलते गए हज़रत यूसुफ़ सलाम बाहर चलते गए जब हमारा यकीन भी कामिल हो जाएगा ना फिर हमारे भी वारे नियारे हो जाने फिर हम भी सुरख होंगे हमारी टेंशनें हमारी तकलीफ़ें परेशानियाँ हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी हकीकत बात है देख लो मेरे भाइयों जब एक बंदा गुनाह करता है तब एक बंदा गुनाह करता है दुनियावी बात है कोई उसने ग़लती कर दी है कोई गलत काम किया कोई चोरी किया कोई कत्ल किया कोई डाका किया जो मर्ज़ी किया फिर उसको सजा दी जाती है फिर कोई बंदा अगर कत्ल करके आया हो तो उसको सजाए मौत सुनाई जाती है फिर एक जज लिख देता है कि भाई ये इस बंदे ने किसी को कत्ल किया है इसको सज़ा मिलेगी अब इसकी सज़ा क्या है इसको सज़ाए मौत दी जाएगी इसको सजाए मौत दी जाएगी और एक फ़लाँ तारीख को इसको तख्ते दार पर लटकाया जाएगा अब वो बंदा जो है जो कैदी है जो मुलजिम है जो गुनाहगार है जब उसने देखा कि फ़लाँ दिन मेरी मौत के आर्डर जारी हो गए अब फ़लाँ दिन मुझे तख्तेदार पर लटका दिया जाएगा अब उस जज के लिखे हुए पर उस कैदी का इतना यकीन है कि तब से लेकर तख्तेदार पर लटकाने के लम्हे तक उस कैदी का एक एक लम्हा जो है वो क़यामत बन जाता है उसको यकीन होता है कि फ़लाँ दिन मेरी मौत है और मैंने मर जाना है अब एक जज के लिखे हुए पर उस कैदी का इतना यकीन है कि उसका एक एक लम्हा कयामत बन गया है एक हम भी तो कैदी हैं एक हमारे लिए भी तो लिखा हुआ है ना उस मुनसिफ हकीकी ने कुल नफसिन जय मौत जाना तो हमने भी है अब दुनियादार के लिखे हुए पर हमें यकीन है हम डर रहे हैं कि फ़लां दिन मर जाना है उस रब ने भी तो हमारे लिए लिखा हुआ है ना कि तूने भी मरना है मरना तो हर इंसान ने है कोई बंदा ऐसा कि बताए जनाब मैंने नहीं मरना या कोई बंदा ऐसा मुझे बताए कि जनाब मैंने आज नहीं मरना मैंने कल मरना है काफ़ी सारे हमारे बंदे ये भी तो होते हैं ना वो जो कहते हैं कि जनाब अजय हज़रत साहब रमज़ान शरीफ शुरू होने वाला है हम रमज़ान शरीफ में नमाज़ शुरू करेंगे रमजान शरीफ आ जाएगा कारोबार थोड़े मट्ठे हो जाएंगे जना फिर नमाज़ भी फिर कुरान भी फिर इबादत भी सब कुछ तो किसने रमज़ान देखा है रमज़ान किसने देखा है किसी को नहीं पता कि हमने हमारी अब ये भी नहीं पता कि यहाँ से उठ के जाना भी है कि नहीं ये भी नहीं पता मेरे भाइयों तो, तो अपनी ज़िंदगी को अगर दुरुस्त कर लें तो फिर क्या ही बात है अब अल्लाह के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें तो क्या ही बात है हज़ूर पाकर ही सलात सलाम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें तो क्या ही बात है नमाज़ क़ुरान इबादत ये तीन चीज़ें हमारी ज़िंदगी का मकसद था लेकिन अफसोस हम इसको भूल कर नहीं किस साइड पर चल निकलेगा ठीक है ना और आज हर बंदा हकीकत बात है गफलत की नींद सोया हुआ है हर बंदा बस जी ये ये इकट्ठा कर लो ये इकट्ठा कर लो ये मेरा है ये मेरा है ये मेरा है बस यही काम चल रहे हैं जी जिधर जाओ ना जनाब यही बात चल रही है कि जी ये चीज़ मेरी है ये चीज़ मेरी है फिर अगर कोई और चीज़ अच्छी नज़र आ जाए फिर ये दिल में ख्वाहिश होती है कि काश ये भी मेरी होती बस यही चल रहा है कि ये भी मैं इकट्ठा कर लूँ ये भी मैं इकट्ठा कर लूँ ये चीज़ भी मैं ले लूँ क्यों जी खाली हाथ जाना है मैंने और ये कफ़न एक वाहिद ऐसा लिबास है जो हमें हर रोज़ बताता है कि भाई तो जितना मर्ज़ी इकट्ठा कर ले तो जो मर्जी कर ले जाना तो तूने ख़ाली हाथ है जेब भी कोई नहीं लगी हुई हाथ भी नहीं बाहर निकले होते हर चीज़ बंद करके जना प्रेस करके चलो जी ये तो हकीक़त है बस ये जी मेरा है ये मेरा है ये मेरा है। बस ये करते करते हर बंदा इस दुनिया से चला जाता है आखिर क्या है मौत है आखिर क्या है कबर है जिसकी तैयारी कोई नहीं हमारे पास हज़रत मूसलात सलाम तो ये आखिरी बात है जी टाइम ख़त्म होने वाला है हज़रत मूसलात वाम की कौम में ना एक मसला हुआ जैसे आज हमारे हो जाते हैं ज़मीन के पीछे लड़ाइयाँ झगड़े कि जी एक एक इंच भी हो ना एक इंच अगर इधर से इधर हो जाए ना भाई कतल हो जाते हैं एक इंच के पीछे इधर से इधर हुआ जनाब चुको इसमें जनाब मारो कत्ल हो जाते एक एक, एक इंच के पीछे हज़रत मूसलाम की गौम में भी ऐसा वाक्य हुआ दो भाई आपस में लड़ खड़े हुए ज़मीन के पीछे अब एक जैद कहता मेरी या बकर कहता मेरी या दोनों लड़ रहे हैं अब उनसे फैसला नहीं हो पा रहा कि ये ज़मीन है किसकी तो हज़रत मूसी सलातम की बारगाह में पहुँचे और वहाँ पर जाके ना ये मसला पेश किया कि ये मसला हमें दरपेश है कि ये जैद कह रहा है ज़मीन मेरी है ये बकर कह रहा है ज़मीन मेरी है अब हमसे फ़ैसला नहीं हो रहा तो अल्लाह के कलीम आप फैसला फरमाए ज़मीन किसी है ये इसकी है या इसकी है तो हज़रत मूसा रही सलात वसलाम ने फरमाया कि तुम सब लोग मेरे साथ इकट्ठे होकर उसी ज़मीन के टुकड़े चलो। पर चलो वहीं पर जाकर बात होगी और उधर ही फैसला होगा सब लेकर वहाँ पर पहुँचे अब वो दो तो जो भाई आपस में लड़ रहे थे ज़मीन के पीछे वो भी उधर ही थे तो हज़रत मूसा लि सलात वसलाम ने ज़मीन को हुक्म ज़रब लगाई और हुक्म दिया कि ए ज़मीन अल्लाह के हुक्म से मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि बता कि तू किस की है तू जैद की है या बकर की है दोनों हैं। ये कहता है मेरी है ये कहता है मेरी है अब तू बता कि तू किस की है वो ज़मीन पहले तो सलाम अर्ज़ करती है क्या रब के कलीम सलाम पेश करती हूँ कबूल फरमाए उसके बाद उसने जवाबन अर्ज़ की कि ए रब के कलीम जैद भी झूठा है बकर भी झूठा है ना मैं इसकी हूँ ना मैं इसकी हूँ बल्कि इन दोनों को कहो तैयारी कर लो ये दोनों मेरे हैं इन दोनों को कहो तैयारी कर ले ये दोनों मेरे हैं भाई जमीन जमीन हमारी तो नहीं है न ज़मीन हमारी तो नहीं है हम जमीन के गए हमने ज़मीन के पास जाना गए तो जितना मर्जी लड़ ले जाना तो तुझे ज़मीन के अंदर है ठीक है ना जी तो मेरे भाइयों तैयारी कर लो अपनी मौत को याद करा करो हर वक्त अपनी मौत की तैयारी तो करो गुनाहों से माफ़ी मांगो और अपनी ज़िंदगी का असल मकसद समझो नमाज कुरान इबादत ये अपनी ज़िंदगी का शियार बना लें आप फिर ज़िंदगी सौकी गए ठीक है ना जी बस अल्लाह रब्बुल रबुजत हम सबको अमल की तोफ़ी फरमाए, और हम सबको ऐसा बंदा बना दे जैसा वो चाहता गया हमें ऐसा बंदा बना दे जैसा वो चाहता गया मेरे भाइयों अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त फरमा लो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारो और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो भी यहाँ पर बयान हुआ है मुझ समेत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए